गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रॉक्सी ब्लॉग। गाइस, हम आज आए टाइगर मोटो में, और टाइगर मोटो में स्पेशली आए हुए हमारा जो नया हेलमेट है, उस हेलमेट को हम इंटरकॉम से कनेक्ट करने वाले हैं। और इंटरकॉम से क्यों कनेक्ट करने वाले हैं? क्योंकि काफ़ी यूज़फुल है ये। हम ब्लूटूथ पे किसी का फ़ोन रिसीव कर सकते हैं, हम कम्युनिकेट कर सकते हैं दूसरे राइडर के साथ में, और ये कम से कम 20 लोगों से कम्युनिकेट कर सकता है, बराबर ना। और ये कल्पेश जी है, ये हमारे ब्लॉग में काफ़ी पहले भी आए हुए हैं और अभी वापस ही आ रहे हैं, क्योंकि ये हमें ये ब्लू आर्मर हम क्यों सजेस्ट किया उसके बारे में भी ये बताएंगे। तो कल्पेश जी, हमें इसके बारे में पहले बताइए। हेलो एवरीवन, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स टू रमेश सर जो हमें हमेशा सपोर्ट करते हैं, ठीक है। एंड दूसरा चीज़ हमने उन्हें रिकमेंड किया है ब्लू आर्मर C30, बहुत ही अच्छा डिवाइस है। और बेस्ट पार्ट ये है कि प्राउडली मेड इन इंडिया है, और इसमें JBL के स्पीकर सेट है जो आपको अच्छी साउंड क्वालिटी, वाइल इंटरकॉम, प्ले म्यूज़िक, आपको अच्छी साउंड क्लियरिटी देते हैं। और इसी के साथ साथ वाटर प्रूफ है, 1 साल की वारंटी आती है, और मिस कनेक्टिविटी है, अप टू 20 राइडर्स आप कनेक्ट कर सकते हो एट अ टाइम। और यूनिवर्सल इंटरकॉम में सारे इंटरकॉम्स के साथ, सेना हो, कार्डो हो, सबके साथ कनेक्ट होता है। 95 का हो, सारे डिवाइस के साथ कनेक्ट होता है। और बैटरी बैकअप भी अच्छा है, अप टू 16 आवर्स का बैटरी बैकअप है, और काफ़ी अच्छा डिवाइस है। सो गाइस, कल्पेश जी ने हमें इसके बारे में पूरी डिटेल बताई हुई है। अभी वो इंस्टॉल कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए, ये देखिए, इसका हो गया है अनबॉक्सिंग। ये है वारंटी कार्ड, ये देखिए ATM के जैसा, तो इसका खाली वारंटी कार्ड दिया हुआ है। ये देखिए 1 ईयर का वारंटी है इसका डिवाइस। ये देखिए, ये इस तरीके से दिख रहा है। और इसमें ख़ास क्या है, ये 3M के इसमें दिए हुए हैं पैडिंग के लिए। मतलब हमें ये कुशन जो है ये निकलेगा नहीं, 3M इतना अच्छे सॉलिड पकड़ के रखता है। ये देखिए, इसकी पैडिंग पूरी निकल गई है। ये है उसकी पैडिंग अंदर वाली, और ये हमारा पूरा। सो बेस्ट पार्ट क्या है ना, आप एक्सॉर, SMK, MT जो भी जितने भी हेलमेट्स आते हैं, इनमें ना ऑलरेडी स्पीकर पॉकेट्स के लिए जगह होती है। सो रमेश सर के हेलमेट में तो ऑलरेडी लगा हुआ है वेलक्रो वाला, तो अपने को सिर्फ इसके स्पीकर जो है यहाँ पे लगाने हैं, और इसका ये यूज़ नहीं होगा। अगर रमेश सर के पास कोई दूसरा हेलमेट है तो हम ये फिर उसमें उसमें यूज़ कर सकते हैं। ऑलरेडी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इसका एक लगा हुआ है, और उसके ऊपर इसे माउंट करना है हमें। और ये रिमूवेबल है, मतलब इसे हम कभी भी निकाल सकते हैं। ये माउंटिंग क्लैंप है, और ये उसका डिवाइस है। इसके ऊपर हम इसे माउंट करेंगे, इसे रिमूव भी कर सकते हैं घर जाने के टाइम पे, या सपोज हेलमेट को हमने चार्जिंग के लगाने के टाइम पे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर माइक का सेटिंग तो हो गया, 3M से ये भी पेस्ट हो गया, वेलक्रो विथ वेलक्रो के साथ में है, वो एक बेनिफिट है। अभी इसके ऊपर पैडिंग लगेगी, और ये है उसका कनेक्टर, तो यहाँ पर ये लग जाएगा। चार्जिंग सबसे बेस्ट पार्ट है, C टाइप चार्जिंग पोर्ट है इसका। ये बंद करने के लिए भी अच्छा है, कैप दिया हुआ है कि पानी वगैरह ना जाए इसके लिए। और ये जो आपका साउंड बाय JBL लिखा है, ये आपका स्पीकर सेट का कनेक्शन है। सो ये जब भी आप निकालोगे तो आपका स्पीकर सेट का कनेक्शन डिसेबल हो जाएगा। तो आपको जब भी डिवाइस चार्जिंग पे लगाना है, निकाल के रखना है, तो आपको याद रखना है ये हमेशा निकाल के रखना है। दूसरी चीज़, ये जो कैप दिया हुआ है, ये कैप आपको ओपन रख के ही आपको ये USB कनेक्ट करके फिर कैप को क्लोज़ करना है। निकालते समय भी आपको कैप ओपन करके फिर ये USB को उसको निकालना है, ठीक है। गाइस, हमने ब्लूटूथ को ऑन कर दिया है, और एक लॉन्ग प्रेस करके रखना है, तो वो अपने आप ऑन हो जाएगा। और यहाँ पर ये जो 2 बटन दिए हुए हैं, इसे एक साथ में हमें प्रेस करना है। ब्लूटूथ हमारा फाइनली कनेक्ट होने के बाद यहाँ पर लॉन्ग प्रेस हमें ये करना है, 2 बटन,
और उसके बाद ये ब्लूटूथ एक्टिव होने वाला है। तो हमारा ब्लू आर्मर का C30 फाइनली डन हो गया है, इंस्टॉल हो गया है। अभी हम इसकी पूरी इंजॉयमेंट लेने वाले हैं और 20 इंटरकॉम को हम इसे कनेक्ट कर सकते हैं। सबसे बड़ा एडवांटेज तो यही है, और किसी भी कंपनी के इंटरकॉम से हम कनेक्ट हो सकते हैं। और थैंक्स कल्पेश जी, क्योंकि उनको मैंने आज ही फ़ोन किया था और कल हमें मॉर्निंग में जाना है राइड के लिए, तो उन्होंने हमें बोला कि आओ हमारे पास अवेलेबल है। नहीं तो क्या है ना, ये ऑनलाइन ही मिलता है, ऑफलाइन नहीं मिल रहा है। और लास्ट 1 मंथ से या 2 मंथ से कुछ ऑफलाइन हुआ ना सर। हाँ तो अभी बेस्ट पार्ट यही है कि रमेश सर को ज़्यादा करके वही वो आईफोन यूज़ करते हैं, तो रमेश सर को एक बेस्ट पार्ट है कि सीधा हाय सिरी कॉल कल्पेश, हाय सिरी कॉल, किसी को उनको कॉल करना है, दोस्त को कॉल करना है, वो कभी भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। और सबसे इम्पोर्टेंट गाइस, इसमें जो आईफोन में सीरी का ऑप्शन जो दिया हुआ है, अभी मुझे सपोज़ किसी को फ़ोन करना है ना, तो मैं डायरेक्ट हाई सीरी करूँगा, उसका नाम लूँगा, तो वो डायरेक्टली मुझे कनेक्ट करके देने वाला है यहाँ पर। और मैं कोई म्यूज़िक प्ले करना है तो मैं डायरेक्टली म्यूज़िक प्ले कर सकता हूँ, मैं लॉन्ग राइड पे म्यूज़िक सुन सकता हूँ। तो ये बेस्ट ऑप्शन है मेरे लिए। और अगर आपको भी अगर परचेस करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइगर मोटो का मैं लिंक डाल दूँगा, ये ऑनलाइन भी डिलीवरी करते हैं। तो चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय एंड सी यू।